नमस्ते दोस्तों, आप सभी को स्वागत है सुबह सुबह में। आज मेरे पास है नाइटेक कंपनी का फेटल डॉपलर। जो प्रेग्नेंट महिलाएं होते हैं उनके बेबी के साउंड, हार्ट के साउंड को सुनने के लिए यह मशीन इस्तेमाल होता है, को यूज करते हैं। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या क्या है। इस मशीन के पहले है वारंटी कार्ड है, ऑपरेशन मैनुअल, साथ में दिया है जेल। यहाँ पे इसका ऑन ऑफ बटन है, यहाँ पे अप डाउन का, साउंड का, वॉल्यूम का अप डाउन का बटन है, और यही एवरेज, मैनुअल, फ्रीज, वेव, बहुत सारे फंक्शन दिखाए। तो यहाँ पे आप देख सकोगे कि 2 रिचार्जेबल बैटरी है, और इसको भी चार्ज करने के लिए इसका यहाँ पे पॉइंट किया है, पॉइंट में डाल के आप इसको चार्ज करना होगा। तो पहली बार जब आप खरीदोगे तो ये इसको आपको मिनिमम 8 आवर्स तक चार्ज करना है। ये इसका अलग से है, ये ऑन हो गया है, रियल टाइम है। देखिए हाथ लगाने से ये साउंड होता है, और यहाँ पे बैटरी का साइन दिखा है। अगर बैटरी लो होता है तो यहाँ पे इंडिकेशन दे देगा। तो इसको मैं अभी अपने हार्ट में लगाऊंगा ताकि साउंड जो है वो मिले। वेव को भी देख लेता हूँ। देखिए वेव बन रहा है धीरे धीरे। तो इसको आपको मम्मी के पेट में लगाना है ताकि बेबी का साउंड मिले। हेडफोन लगा के सुन सकते हो। ये चार्जर का पॉइंट है, और ये डिटैच हो गया। इसको ऑफ कर दिया, प्रेस करने से ये ऑफ हो जाएगा। तो ये था मेरा रिव्यू नाइटेक का फेटल डॉपलर का। थैंक यू वेरी मच। प्लीज लाइक, सब्सक्राइब, शेयर द वीडियो। नमस्ते।